आज हम प्रातः 7 बजे दूरदर्शन यंत्र को लगाने जा रहे हैं, जहां हमने कस्टमर से इसकी धूल साफ करवाई। जिसके बाद स्टैंड को दीवार से चिपकाने के लिए होल किए और जिसमें हमारा साथ ये वाले स्क्रू देंगे। उसके बाद हमने इन्हें ऐसा कसा कि फिर कभी अलग ना होने पाए। अब हमारा यंत्र चलचित्र दिखाने को तैयार है। अब हम जा रहे हैं ठंडक वाले यंत्र की सर्विस करने, जो पैनासोनिक का है, जिसके अंदर का हिस्सा होने के कारण काफी कम धूल है, लेकिन इसने उल्टी जबरदस्त की है। इसके वस्त्र को पानी से धोने के बाद हम आ गए इसके बाहरी हिस्से में, जिसकी धूल रूपी बीमारी को निकालने के बाद अब हमारा एसी ठंडा करने की सेवा के लिए तैयार है।